ये मछली हर साल हजारों लोगों को मौत के घाट उतार देती है। दरअसल दोस्तों इस मछली को कहा जाता है सेल फिश, जिसकी लंबी नुकीली नाक की वजह से हर साल दुनिया भर में बहुत सारे मछली पकड़ने वाले लोग अपनी जान गंवा देते हैं। और इस मछली को पकड़ने का सिर्फ एक ही तरीका है, सीधा इसकी नाक पकड़ो और इसको बोट के अंदर बैठा लो।